हेलो गाइस, सो हम लोग आ चुके हैं फिर से एक न्यू ब्लॉग में। समझ रहे हो? सो दिखाएंगे आपको हमारा गांव का हालत कैसा हो चुका है बारिश की वजह से। कौन है ये लोग? कहां से आते हैं ये? सो देखते रहिए, आगे आगे क्या होता है आपको दिखाते रहेंगे। समझ रहे हो? बहुत तेज हो रहा है। अरे हमारे गांव में बहुत बारिश हो रहा है, थोड़ा थोड़ा से ज़्यादा नहीं है। तो अभी बारिश हो रहा है, तो देखिए हमारा नज़ारा कुछ ऐसा हो गया है। बारिश होते होते अभी बारिश हो रही है, तो देखो हम तो आज पैदल जा रहे हैं, तो देखते रहेंगे। देखेंगे आज क्या क्या हालत हो रहा है। तो गाइस हम लोग पहुंच गए हैं। भाई साहब कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये? मतलब कुछ भी। तो आप लोग देखिए, देखो हमारा क्रिकेट कितना ओपी है भाई। अभी जो देखो बहुत अच्छा है। और ये देखो हमारा लॉकडाउन बाजार है। इधर में बाजार में तो नहीं जा सकता, इसलिए गाँव में बेच रहा है। इधर से लेके क्या करें, कुछ ना कुछ बिजनेस तो करना पड़ेगा। कौन है ये लोग? कहां से आते हैं ये? और देखो सब लोग दोस्त वो आ रहा है, वो बस शर्माता है। भाई साहब कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये? मतलब कुछ भी। कौन है ये लोग? कहां से आते हैं ये? हम लोग जहाँ आया था, देखो स्कूल है, ब्रिंडक स्कूल इंग्लिश मीडियम। सो चलते हैं अंदर में। देखो अंदर बहुत अच्छा सा स्कूल। शुरू होने वाला है। रुको जरा, सबर करो। तो इधर में ख़त्म करना पड़ेगा क्योंकि बारिश भी आ रहा है, जल्दी जल्दी घर जाना होगा। सो बाय बाय सब लोगों को बोल रहा हूँ, बाय बाय।